हाय दोस्तों, नमस्कार। माय यूट्यूब इच चैनल मिस्टर ब्लेजर डेवलपर इकू में आपका स्वागत है। हाय दोस्तों, आज ये ब्लॉग में एक छोटा सा ब्लॉग लेके आया हूँ। मैं और मेरी फैमिली के साथ हम लोग चंबल रिवर पर एक छोटा सा डैम है अल्निया, वहाँ पर घूमने गए थे। तो मैंने एक छोटा सा ब्लॉग बनाया है। तो देखिए दोस्तों, इस नेचर के नज़ारे और इसका मज़े लीजिए। धन्यवाद।